بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور خواتین اسلام، آداب زندگی اس سلسلے کا ایک اور عنوان لے کر آج آپ کے سامنے میں حاضر ہوں۔ آج ہم بات کریں گے بازار یا مارکیٹ کے آداب، یعنی اسلامی شریعت نے بازار سے متعلق اور مارکیٹ سے متعلق کیا آداب ہم اور آپ کو سکھلائے بتلائے ہیں۔ اس سلسلے میں سب سے پہلا ادب یہ ہے کہ آدمی بلا ضرورت مارکیٹ نہ جائے، بازار نہ جائے۔ سب سے پہلا ادب ہی یہی ہے۔ ہمارے اپنے سماج میں، معاشرے میں ایک مسئلہ ہے جسے کہتے ہیں شاپنگ کے لیے جانا۔ یہ ایک ٹرینڈ بنا ہوا ہے، ایک ماحول بنا ہوا ہے کہ لوگ جو ہے بازار جاتے شاپنگ کے نام پر۔ اب یہ جو ہے کبھی ضرورت کے حد تک ہوتی ہے، کبھی بس ایسے ہی نکل جاتے ہیں، چلو بازار گھوم کے آتے ہیں، کبھی مارکیٹ جا کر آتے ہیں، بس ایسے ہی گھوم کر آتے ہیں۔ یاد رکھیں، روئے زمین پر بازار یا مارکیٹ ایک ایسی جگہ ہے جہاں آدمی کو بلا ضرورت جانے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، احب البلاد الی اللہ مساجدہا وابغض البلاد الی اللہ اسواقہا۔ روئے زمین پر اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ مقام اس کی مسجدیں ہیں، تو روئے زمین پر سب سے زیادہ ناپسندیدہ مقام بازار ہیں، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ اہل علم نے لکھا اس لیے کہ بازار جانے والا آدمی بہت سارے گناہوں کے دروازے اپنے اوپر کھول لیتا ہے۔ بازار جانے والا جھوٹ بولنے، دھوکہ دینے، عیاری مکاری جیسے کاموں میں بھی مبتلا ہو سکتا ہے، اور بازار جانے والا آدمی ایک دوسرے کو تکلیف دینے، یہ خاص طور پہ عورتوں کا اگر مسئلہ ہو تو پھر جو ہے معاملہ اور زیادہ برا، کہ نظر بازی وغیرہ بہت سارے۔ تو بازار کوئی پسندیدہ جگہ نہیں جہاں آدمی وقت گزاری کرے۔ اب ظاہر بات ہے آدمی تاجر ہے تو جائے گا، تجارت وہاں گئے بغیر ہو نہیں سکتی۔ آدمی کو ضرورت ہے کوئی چیز خریدنی ہے، بالکل جائے گا، گئے بغیر چیز خرید نہیں سکتا۔ تو ضرورت بقدر ضرورت آدمی جائے، لیکن بازار کو وقت گزاری کا ذریعہ، یا آج جیسے کہتے ہیں شاپنگ کے نام پہ۔ شاپنگ کا مطلب ضرورت کی چیزیں ہی نہیں ہیں۔ لوگوں کا تصور یہ ہے کہ چلو عصر بعد کا وقت ہے، گھر میں بیٹھے کیا کریں گے، شاپنگ کے لیے نکل جاتے ہیں۔ ضرورت نہیں ہے، بس ایسے ہی جاتے ہیں، بازار گھومتے رہتے ہیں۔ دو سے چار گھنٹے بازار میں گزارنے کے بعد کسی ایک دکان سے کوئی چیز پسند آتی ہے تو لے کر آتے ہیں۔ یہ شاپنگ جو ہے یہ ناپسندیدہ ہے، اچھی چیز نہیں ہے۔ آدمی کو چاہیے کہ بازار کے سلسلے میں یہ بنیادی سبق یاد رکھے کہ یہ بقدر ضرورت اور بوقت ضرورت جانے کی جگہ ہے، اس سے زیادہ تعلق بازار سے رکھنا یہ پسندیدہ طریقہ نہیں ہے۔ آدمی کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے، یہ پہلا ادب ہے جس کا آدمی کو خیال رکھنا چاہیے۔ دوسرا ادب یہ کہ بازار ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر لین دین کے معاملات ہوتے ہیں، بات چیت ہوتی ہے، تو آدمی کو خیال رکھنا چاہیے کہ معاملات کرے، لین دین کرے، لیکن بازار میں چیخو پکار کرنا، بڑی بڑی آوازیں دینا، جیسے بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے وہ بازار میں ہو تو خوب چیختے ہیں، چلاتے ہیں، آوازیں کرتے ہیں، جس گلی میں مارکیٹ لگی ہے پتہ چل جاتا ہے فلاں صاحب موجود ہیں۔ نہیں، آپ کو بلا ضرورت چیخو پکار نہیں کرنا چاہیے۔ ہاں اگر آپ کوئی چیز بیچنے کے لیے آواز لگا رہے ہیں، اتنی آواز لگائیے جتنی آپ کی چیز بیچنے کے لیے ضروری، لیکن بازار میں چیخو پکار کے ماحول کو عام کرنا یہ پسندیدہ نہیں۔ یہ ادب کہاں سے ہمیں ملتا ہے؟ یہ ادب ہم اور آپ کو ملتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات سے، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ صفت آئی۔ حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں کہ میں نے پچھلی امتوں کی جو کتابیں دیکھی ہیں ان کتابوں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہی صفات پائی ہیں جو صفات قرآن میں یا احادیث میں آئی ہیں۔ اور پھر اس کے بعد وہ گناتے ہیں، کہتے ہیں وَلَا صَخَّابًا فِي الْأَسْوَاقِ،
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाजार में आवाज लगाने वाले, चीखने चिल्लाने वाले, पुकारने वाले या अपनी आवाज बुलंद करने वाले नहीं थे। तो अदब यह है कि आप मार्केट में हैं, आप चीज बेचिए, सामान बेचिए, लेकिन चीखो पुकार और आवाज से हत्तल मकदूर परहेज कीजिए। एक अदब है जो इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखाया है। एक अदब यह भी है कि बाजार में खरीदो फरोख्त में आदमी को नर्म होना चाहिए, मामलात में आसान मामला पसंद करना चाहिए, लोगों के साथ रियायत करके मामला करने वाला होना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान फरमाई कि बनी इसराइल में से एक आदमी का इंतकाल हुआ तो अल्लाह तबारक व तआला ने उससे पूछा, कहा कि बताओ क्या अमल करके आए हो, या अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा, दूसरी रिवायत में यूं पता चलता है कि फरिश्तों से कहा देखो इसके पास क्या अमाल हैं। उस बंदे ने परेशान होकर कहा मेरे पास तो कोई अमाल का बड़ा जखीरा नहीं है, बस ये है मुझे इतनी बात याद है मैं जब लेन देन किया करता था तो क्या करता था, तो मैं दो मामलात करता था, अगर कोई आदमी तंग दस्त है तो उसे नजरअंदाज कर देता था, और अगर कोई खुशहाल भी है तो मैं कोशिश करता था कि उसे जरा मोहलत दूं, यानी मुआमलात में नर्म था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने कहा कि जब तुम बंदों के साथ नर्म थे तो आज मैं तुम्हारे साथ नर्म रहूंगा। तो बाजार के अंदर हमेशा यह जरूरी नहीं कि आप खूब जो है पैसा लूटें, कमाएं, सख्ती करें, झगड़े की नौबत आए, नहीं, झगड़े से परहेज करें जहां तक हो सके अपने आप को। ऐसा नहीं कि बेवकूफ बन के नुकसान उठाएं, इस्लाम ये नहीं कहता, लेकिन अकलमंदी के दायरे में रहकर नरमी को इख्तियार करना, लोगों के साथ आसान मामला करना, लोगों से झगड़ने से परहेज करना, ये इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ एक अहम अदब है जो बाजार में रहने वाले या बाजार में जाने वालों को इस्लामी शरीयत सिखाती है। एक अदब इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ यह भी है कि बाजार को पाको साफ रखना चाहिए। अब आप सोचते होंगे कि बाजार और पाकी सफाई, यहां तो सारी चीजें बेचने बाजने के बाद पूरा का सारा कचरा सामान सब वही निकलता है, सामान बेच दिया उसकी पैकिंग फेंकनी पड़ती है, सब्जी बेच दी तो उसके पीछे बचा हुआ जो कचरा होता है वो फेंकना पड़ता है, तो फिर बाजार पाक कैसे हो सकता है? याद रखें इस्लामी शरीयत कहती है तहूरु शत्रुल ईमान, पाकी सफाई आधा ईमान है। बाजार को पाक साफ रखने का मतलब यह है कि जिस तरह आप अपने साजो सामान बेचने के लिए इंतजाम करते हैं, इसी तरह बाजार से निकलने वाला कचरा गंदगी जो भी निकले उसको ठिकाने लगाने का माकूल इंतजाम करना चाहिए, और इंतजाम के साथ उसकी पाबंदी भी करनी चाहिए। मान ले एक गली है, एक गली में 25 दुकानें, 25 दुकान वालों को आपस में मिलकर यह तय करना चाहिए हमारी दुकानों से इस किस्म का कचरा या इस किस्म का सामान निकलता है वेस्ट जिसको फेंका जाना है, उसके लिए एक तरफ इंतजाम करें और फिर 25 के 25 दुकान वाले अपना सामान उसी जगह लाकर पहुंचाएं, और जैसे ही वो भरे वहां से उठाकर ले जाने का इंतजाम करवाएं। अगर लोग तय कर ले तो पाकी सफाई को मेंटेन करना, उसका लिहाज रखना बहुत मुमकिन है, ऐन मुमकिन। मामला असल में क्या होता है? लापरवाही। मामला असल में होता यह कि लोग समझते नहीं कि व्यापार करने के साथ साथ बाजार को पाक रखना भी हमारी जिम्मेदारी, ये लोग नहीं तसव्वुर करते, और उसी का नतीजा यह है कि ऐसा भी होता है कि बदबू है, गंदगी है, कभी चलना मुश्किल होता है, बाजारों की हालत देखें तो बड़ा ताज्जुब होता है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस्लामी शरीयत की नजर में बाजार कैसे रखना चाहिए। जैसे शॉपिंग मॉल आज होते हैं, आज आपने देखा है शॉपिंग मॉल में क्या होता है, कहीं कोई तिनका नीचे गिरा हुआ नहीं होता, बल्कि अमला मुतय्यन होता है जो मुस्तकिल सफाई पे लगा हुआ है। जो शॉपिंग मॉल में जो तसव्वुर है सफाई का, वो मार्केट में होना चाहिए, वो बाजार में होना चाहिए। इस्लामी शरीयत हम और आपको ये बात सिखाती है, इसलिए कि इस्लामी शरीयत की नजर में पाकी सफाई ये आधा ईमान है, इस बात का ख्याल रखना चाहिए। और एक बड़ा ही अहम अदब है इस्लामी शरीयत, यह कहती है कि बाजार में जो मुआमलात में अहदो पैमान होते हैं उनको पूरा करना चाहिए। कर्ज लिया, लेन देन लिखें, आप कर्ज लिखें। दुकानदारों से होने वाली गलतियों में से एक बड़ी गलती यह भी है कि वो छोटे मोटा मामला लिखते नहीं। इस्लामी शरीयत कहती है इदा तदायन तुम बिदैन इला अजल मुसम्मन फक्तुबू, अगर किसी चीज को कर्ज का मामला करते हो तो उसको लिखा करो, एतमाद है लेकिन फिर भी लिखा करो, भरोसा है फिर भी लिखा करो। और अगर कोई दुकानदार लिखता है तो कर्ज लेने वाला बुरा ना माने, ये ना कहे क्यों भाई हमारे ऊपर भरोसा नहीं,
नहीं, सब भरोसा है। ये शरीयत इस्लामिया का हुक्म है कि मुआमलात लिख कर रखे जाएं और फिर मुआमलात जो तय होते हैं उनका पासो लिहाज रखा जाए। आपने एक आदमी को एक चीज बेच दी, दूसरा उससे बड़ी कीमत दे रहा है, नहीं, जबान दे चुके हैं उसके साथ मामला पूरा करें। आपने एक आदमी को सबके पास चीज ले ली, अगर वो आदमी वापस लेने के लिए तैयार नहीं, ठीक है, अब आपको सामान लेकर जाना है। आप इस बात का ख्याल रखें कि आप अगर किसी को जबान दे रहे हैं किसी भी किस्म के कर्ज के लेन देन के मामले में, माल की फराहमी के सिलसिले में और माल लेने के बाद पैसे की अदायगी के सिलसिले में, जो अहदो पैमान होता है, या अय्युहल्लज़ीन आमनू औफू बिलउकूद, ईमान वालों जो अक्द होता है, जो मुआमला तय होते हैं उनको पूरा किया करो। इस्लामी शरीयत हम और आपको यह अदब सिखाती है। एक अदब इस्लामी शरीयत हम और आपको यह भी सिखाती है कि आदमी को तिजारत के अंदर सच्चा होना चाहिए और आदमी को आयबदार चीज नहीं बेचनी चाहिए छुपाकर। कोई आयबदार चीज है, आप आयब दिखा दें, कोई फिर भी लेना चाहे तो वो ले, लेकिन आप छुपा कर ना बेचें। आदमी को सच्चा होना चाहिए, आदमी को जो है खुला होना चाहिए और मामला खुला खुला करना चाहिए। धोखा, अय्यारी, मक्कारी, दो नंबर की चीज, और जैसे बहुत सारे लोग करते हैं, दिखाते कुछ हैं देते कुछ हैं, इस किस्म के तमाम अयूब से पाक होना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की तरगीब दिलाई, कहा कि खरीदो फरोख करने वाले जो लोग हैं, इन सदका वो बैयना, अगर वो दोनों सच बोलें और मामला खुला रखें, बूरी का लहू मा फी बैईही मा, दोनों को अल्लाह ताला बरकत से माला माल करेगा, खरीदने वाले को भी बेचने वाले को भी। मामला साफ रखने चाहिए। एक अदब ये भी है कि अगर कोई चीज आयबदार है तो आदमी उसे ऊपर रखे। ऐसा नहीं जैसे मार्केट में होता है कि ऊपर बड़े बड़े फल रखे हैं, लेकिन आदमी जब खरीद लेता है तो अंदर छोटे फल निकलते हैं, ऊपर अच्छे फल नजर आते हैं अंदर जो खराब निकलते हैं, ऊपर चीज अच्छी नजर आती है अंदर खराब नहीं। आप उसको सामने रखिए, मिला जुला रखिए, या अच्छे को अलग बुरे का अलग जो है सामने रखिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन बाजार में दाखिल हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि एक आदमी अनाज का ढेर लगाए बेच रहा है। अल्लाह के नबी ने उसमें हाथ डाला तो अंदर की तरफ अनाज गीला नजर आया, भीगा हुआ नजर आया। अल्लाह के नबी ने पूछा कि अब अनाज वाले ये क्या माजरा है तुम्हारा? तो उस आदमी ने कहा कि अल्लाह के नबी, मैंने जानबूझकर कोई काम नहीं किया, बस ये कि रात में बारिश हुई अनाज भीग गया था। तो उनके कहने का मतलब ये था कि ऊपर से तो सूख गया लेकिन अंदर से जो भीगा या गीला है उसकी वजह रात की बारिश है, मैंने जानबूझकर कोई धोखा नहीं किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बयान करते हुए गोया सिखाया कि उसको वाजे करना चाहिए था। कहा मन गश्शना फलैस मिन्ना, जो हमें धोखा दे वो हम में से नहीं है। मतलब ये कि ऊपर से सूखा अंदर से गीला अनाज ना बेचा करो, उसे खुला करो, बताओ आदमी को कि ये अनाज सूखा है, ये मेरे पास गीला अनाज है, ऐब हुआ नुकसान हुआ है, बर्दाश्त करो, लेकिन उसे खुला रखकर बेचा करो। आज हमारी मार्केट में भी ये जो आयबदार चीजों को छुपाकर बेचने का जायब है, इस्लामी शरीयत इससे मना करती है, इससे बचने की तलकीन करती है। एक बड़ा ही अहम अदब है इस्लामी शरीयत ने जो बाजार से मुताल्लिक सिखाया है, वो ये कि आदमी को खरीदो फरोख्त में कसम नहीं खाना चाहिए। चीज जो बेचता है कसम खाकर जो है बेचना नहीं चाहिए, और खास तौर पर झूठी कसम अगर खाकर बेचता है तो यह तो बहुत ही ज्यादा बुरी बात है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास तौर पे इससे मना फरमाया और कहा इय्याकुम व कसरत अल हलफ फिल बै। अल्लाह के नबी ने कहा कि खरीद व फरोख्त में कसमें खाने से, खूब कसमें खा खा कर माल बेचने से परहेज करो, इसलिए कि तुम्हारी कसम से माल बिक जाएगा लेकिन बरकत खत्म हो जाएगी। तो व्यापार में कसमें खाना ये इस्लामी शरीयत के नजर में नापसंदीदा है। आदमी कसम खाकर ना बेचा करे। बहुत सारे दुकानदार अपने खरीदार को यकीन दिलाने के लिए कसमों पे कसमें खाते, नहीं, आप एतमाद से व्यापार कीजिए, आप पूरे भरोसे के साथ व्यापार कीजिए। यह है कसम दिलाकर यकीन दिलाने के बजाय माल सामने रखकर यकीन दिलाइए कि यह माल हमने दिया है, यही इस्लामी शरीयत के मुताबिक हम और आपको सिखाया गया अदब है। एक अदब यह भी है कि हम और आपको इसका ख्याल रखना चाहिए कि हम और आप नापने में, तोलने में या किसी भी किस्म का की जो मकदार होती है उसमें कमी ना करें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला था, जब भी किसी को अदायगी करते तो सहाबी से कहते जिन फ अरजह,
तोलो तो जरा झुका के तोलो, झुका के का मतलब ये कि बराबर भी नहीं, थोड़ा सा ज्यादा ही जाए सामने वाले की तरफ, ऐसे तोला करो। दुकानदारों को चाहिए ये अदब सीखना कि आप कहीं कमी करने वालों में ना आ जाएं। अल्लाह के नबी कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने कहा वैलुल लिल मुतफ्फिफीन, नाप तोल में कमी करने वालों के लिए हलाकत है, वैल है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा। इस बद्दुआ से या इस इतनी बड़ी वईद से बचने के लिए आपका तरीका क्या होना चाहिए? बराबर ना तोले, थोड़ा सा ग्राहक की तरफ झुकाकर ही तोल दें। आप थोड़ा सा झुकाकर तोल देंगे तो ज्यादा कुछ आपका नुकसान नहीं होगा, लेकिन कम से कम यह जमानत हो जाएगी कि आपकी तरफ से कमी कम से कम नहीं होगी। और जो जायद जाएगा वो बजाहिर कम हो रहा है, लेकिन अल्लाह ताला आपके माल के अंदर बरकत अता करेगा, आपकी कमाई में बरकत अता करेगा, आप फायदे में रहेंगे इंशाअल्लाह। तो ये मार्केट का बड़ा आयब है कि नाप तोल में किसी भी किस्म की कमी की जाए, और बाजारों में अक्सर ऐसा होता है कि लोग नाप तोल में कमी किया करते हैं। और एक मसला यह भी है कि हम और आपको याद रखना चाहिए कि बाजार में हम और आप चोरी का माल ना खरीदा करें। बहुत सारे दुकानदार होते हैं, उनको पता है लाकर बेचने वाला जो बेच रहा है ये इसका अपना माल नहीं, चोरी का माल है, चोरी का माल खरीदना नहीं चाहिए। और अगर आपने खरीद लिया और उसका मालिक आया तो मालिक अपना माल ले जाएगा, आपको कुछ नहीं मिलेगा। हां, आपको पता नहीं था, आपने खरीद लिया भरोसा करके तो बात अलग है, लेकिन अगर आपको पता है माल चोरी का है या हो सकता है तो ऐसे आदमी से माल आपको नहीं खरीदना चाहिए। अक्सर दुकानदार ऐसा करते हैं कि बहुत सारे लोग लाकर अपनी कोई चीज बेचना चाहते हैं, उनको अंदाजा है कि यह चोरी का माल है, खरीद लेते हैं, कहते हैं मेरा क्या, उसने लाके बेचा मैंने ले लिया। नहीं, चोरी का माल आपको नहीं खरीदना चाहिए, यह किस्म का ताउन है, चोरों की हिम्मत अफजाई है। बाजार के अंदर इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि चोरी के माल से परहेज करना चाहिए। एक अदब मार्केट के हवाले से, बाजार के हवाले से यह भी कि अशियाए जरूरिया यानी लोगों को जिसकी जरूरत पेश आती है, अनाज है, सब्जी है, तरकारी है, या बसा औकात जैसे अभी हालात खराब हुए तो दवाइयां हैं, मार्केट में लोगों की जरूरत की जो चीजें हैं आप नफा लेकर बेचते रहिए, लेकिन आप रोक लें, जखीरा अंदोजी करें ताकि बाद में चलकर मार्केट से माल खत्म हो जाए और खूब कीमत बढ़ेगी और लोग तंग आ जाएंगे तो कोई भी कीमत देने के लिए तैयार होंगे, तब मैं निकालूंगा। ये इस्लामी शरीयत की नजर में नाजायज और हराम। आप चावल के व्यापारी हैं, आप चावल जखीरा करते हैं, 6 महीने के बाद मार्केट में लाते हैं, ये जायज है, लेकिन मार्केट में जिन चीजों की जरूरत है उसे इसलिए कम कर लेना कि मार्केट से वो गायब हो जाए और लोग जरूरतमंद हो जाएं और जरूरत की शिद्दत में बड़ी बड़ी रकमें दें तभी मैं दूंगा, जिसको जखीरा अंदोजी कहते हैं, स्टॉकिंग कहते हैं, ये इस्लामी शरीयत की नजर में जायज नहीं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ला यहतकिरु इल्ला खातिअ, वही आदमी जखीरा अंदोजी करता है जो गुनहगार है। और आखिरी अदब जिसका तज़किरा मैं करना चाहूंगा, वैसे इस्लामी शरीयत ने अमानतदारी, सच्चाई, खैर काही, सब लोगों के लिए भलाई, इस सारे जज्बात ताजिर को अपनाने का हुक्म दिया है, लेकिन आखिरी अदब के तौर पे जो मसला बताना चाहता हूं वो ये कि बाजार में मशगूल होकर आदमी को इस्लामी अहकाम और शाइर को नहीं भुलाना चाहिए। 5 वक्ता नमाजें हो, ज़कात हो, सदकात व खैरात हो, या किसी परेशान हाल आदमी की मदद हो, साइल जो आपके दरवाजे तक आ रहा है उसे डांटे बगैर उसकी मदद करना हो, इस्लामी शरीयत के जो अहकाम हैं, बाजार में मशगूल होकर इन शाइर और इन अहकाम से गफलत नहीं बरतनी चाहिए। ये कुछ आदाब थे जिनका ताल्लुक बाजार से था। इस्लामी शरीयत हम और आपको एक ऐसा मुसलमान देखना चाहती है जो मुसलमान हर जगह मुअद्दब मुहज्जब होता है, जो कमाता भी है लेकिन लोगों का खैर ख्वाह बनकर कमाता है। अल्लाह से दुआ कीजिए कि हम और आपको अल्लाह ताला इन आदाब की पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।